स्किप मत करना। आज मिनी व्लॉग के थ्रू आपको मैं दिखाने वाला हूँ कि पोल्ट्री फार्म अंदर से कैसा होता है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिनव और फीवर की वजह से मेरे को थोड़ा लेट उठना पड़ता है। फिर मैं देखता हूँ स्वीटी को और स्वीटी मेरा वेट कर रही थी कब मेरे साथ चलेगा। उसके बाद आज मेरे को करवाना था थोड़ा सा काम और मैं गौरी भाई और अखिल निकल जाते हैं भाई बैंक वाली तरफ, उधर अपना काम करवाते हैं। फिर हमें जाना पड़ता है भरमाड़ वाली तरफ। तो भाई हम भरमाड़ में खाते हैं एक एक कुलचा और भैया का फेमस कुलचा है भाई, आप भी आके एक विजिट कर सकते हो और खा सकते हो। और मेरा नाम लोगे तो आपको एक टिक्की फ्री मिलेगी। फिर हमने सोचा कि ये मंदिर भी पास में है तो पहले मंदिर भी जाके आते हैं। फिर हम निकल गए इन गलियों से भाई एक डेस्टिनेशन पे घूमने। आज मेरा भी फर्स्ट टाइम था कि अंदर से भाई पोल्ट्री फार्म देखूंगा। तो मैंने देखा अंदर इतने ज्यादा मुर्गे भाई थे कि भाई मेरे को देख के इनको क्या ही लगा कि इनकी भाई मौत का कोई पता नहीं कब आ जाएगी। बाकी देखो भाई इधर मैं आपको दिखाता हूँ एक दो पित्ते देखने के बाद हमें लगती है थोड़ी सी भूख। हम भी लपेटते हैं गोलगप्पे, काफी स्वादिष्ट बनाते हैं अंकल। बाकी इस लोग को इधर ही एंड करते हैं।